अबे भाई 1 घंटे से इसका फोटो खींच रहा है। कल मेरा बर्थडे, स्टोरी लगाने के लिए एक फोटो तक नहीं मेरे पास। अच्छा कल तेरा बर्थडे है हाँ क्या? यार, एक आध फोटो खींच दे। भाई ऐसा फोटो खिंचवा ना कि दुनिया याद रखेगी तेरे को। हाँ भाई, फोटो में एकदम में शाहरुख खान दिखना चाहिए। हाँ भाई ऐसे पोज देता रहना। एक तो ऐसे खींच दे, और एक ऐसे, और एक और। चिट्ठी न कोई भाई डाल दूं क्या स्टोरी? भाई मेरे को मेंशन करना है यार, करता हूँ। और उसको भी मेंशन कर देना यार। कभी वो स्वर्ग में, सॉरी नरक में जाके एक्सेप्ट कर ले तो। हम